हमारा जो 2.5 मीटर खर्चा आ रहा है, 2.5 मीटर आ रहा है और आ रहा है 2.5 आ रहा है 2.5 एक डब्बा आ रहा है उधर केवल एक डब्बा आ रहा है चले पहुँच गया तो करेगा क्या हमारी मस्जिद से कर रहे हैं वो इधर आया केक लेने के लिए बोला ला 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 बहुत ज़्यादा जाओ बोला केक वो बोला 100 केक बोला 10 से जाओ ओके ला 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 ज़्यादा जाओ फिर वो बताए ना ये नहीं डालेगा ओके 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 वापस इधर से आ गए दो चार दिन गए होगा जब कंप्लीट